हेलो गाइस। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको सेकंड लेयर बनाना सिखा दिया। तो गाइस इस बार मैं आपको थर्ड लेयर बनाना सिखा। तो थर्ड लेयर में गाइस बहुत सारे केसेस आते हैं। जैसे गाइस इसमें डॉट केस है, ये इसको आपने नहीं लेना है, सिर्फ इसको लेना है। ये डॉट केस हो गया। जैसा कि फिर यहाँ पर गाइस आई केस, और गाइस इसको यहाँ पे आ गया फिर एल केस। इसको एल केस कहते हैं। हम डॉट केस वाले को सॉल्व करेंगे। आपको क्या करना है कि फर्स्ट लेयर को, सामने वाले को मूव वन टाइम करके फिर ये फोर मूव लगाकर आप करोगे, देखोगे अब मेरा एल बन गया इसकी तरह। तो एल को आई में बदलने के लिए आपको क्या करना होगा, फिर फर्स्ट लेयर मूव कर फिर फोर्थ मूव। अब आप देखो कि ये फिर इसको ऐसे ऐसे रखना है, और फिर इसको फर्स्ट, जिससे कैसे हमारा क्रॉस बनेगा ऊपर साइड में। और क्रॉस बनाने के बाद हमें इसे सेंटर से मैच करवाना। तो आपको पता ही होगा कि सेंटर से कैसे मैच करवाते हैं। और उसके बाद गाइस कॉर्नर अरेंज करते हैं। और इसका एडवांस वीडियो मैं लॉन्ग वीडियो में अपलोड करूँगा, आप उसे ज़रूर देखिएगा।